लाइटर लाइटर लाइटर, हर वीडियो के कमेंट में लाइटर लाओ भैया, लाइटर लाओ भैया। तो आज मैंने पूरे 10,000 लाइटर मंगा दिए हैं। पिछले चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट में आपको लाइटर लिख देना है। और इसके बाद मुझे बिल्कुल मत कहना कि मुझे लाइटर नहीं मिला। तो भाई आपको पता होगा कि एक कहावत है, कर भला हो भला। तो भाई आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे तो मुझे भला होगा, और मैं सभी लाइटर आपको दे दूंगा तो आपका भी भला होगा। तो भाई इसलिए जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करना है। और फिर भी आपको ये लाइटर नहीं मिलते तो मैंने इसे ऊपर टैग कर दिया है, वहाँ जाकर आप इसे खरीद सकते हैं। भाई वहाँ से खरीद लेना, क्योंकि उससे भी हमारे कुछ $1-2 बन जाते हैं। बाकी आज के लिए इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक आप जब तक ये राधे राधे।